सर्दी का मौसम आते ही खांसी, जुकाम और कफ की प्रॉब्लम हर किसी को होने लगती है और बच्चा हो या बड़ा कोई भी इस प्रॉब्लम से बच नहीं पाता है। और कुछ लोगों को तो पूरी सर्दियां ही ये परेशानी बनी रहती है। इससे बार बार दवाइयां लेने से हमारी हेल्थ पर बुरा असर पड़ता है और इन दवाइयों के बहुत सारे साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। ख़ास तौर पर बच्चे या बूढ़े जिनकी इम्यूनिटी वीक होती है, बार बार दवाइयां लेने से उनकी हेल्थ पर बुरा असर होता है। तो बाहर की दवाइयां खाने के बजाय हमारी किचन में ही ऐसी बहुत सी चीज़ें मौजूद हैं जिनको अगर हम सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं तो सर्दी खांसी से हमें छुटकारा मिल सकता है। तो ऐसी ही एक बहुत ही इफ़ेक्टिव होम रेमेडी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। इसका इस्तेमाल करके बच्चों बूढ़ों सबकी खांसी, जुकाम, बुखार, गले का दर्द, सीने में जकड़न, नाक का बहना और सर्दी में होने वाले सर दर्द और कमर दर्द में भी आपको राहत दिलाएगी। तो एक पैन को गैस पे रखेंगे, उसमें हम 1 कप पानी डालेंगे और पानी को थोड़ा गर्म होने देंगे। जैसे ही पानी गर्म होगा, इसमें मैं कुछ ऐसी चीज़ें ऐड करूँगी जो आपकी छाती में जमे हुए कफ को निकालने में हेल्प करेगा। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे लेनी है काली मिर्च। 5-7 काली मिर्च लेनी है आपको। काली मिर्च जो होती है ये गले के दर्द के लिए बहुत ही अच्छी रहती है। ये आपको खांसी, जुकाम, गले में दर्द सभी चीज़ों से छुटकारा दिलाएगी क्योंकि ये एंटीबैक्टीरियल होती है। इसमें काफ़ी सारे एंटीऑक्सीडेंट भी होते हैं जो आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करते हैं और खांसी से बचाते हैं। तो काली मिर्च को आप थोड़ा सा क्रश करके डाल दें। क्रश करके डालने से इसका बहुत ही अच्छा असर आता है। अगर आप चाहें तो इसको साबुत भी डाल सकते हैं। तो अब यहाँ पे हमें अगली चीज़ लेनी है 3 से 4 लौंग। लौंग जो होते हैं एंटीबैक्टीरियल होते हैं जो कि खांसी की वजह से गले में होने वाले दर्द में आपको बहुत ही जल्दी आराम दिलाते हैं। इसके साथ ये बलगम को भी हटाते हैं। तो ये मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। तो अब हमें अगली चीज़ लेनी है अजवाइन। ये हमें आधा चम्मच लेना है। अजवाइन एक एंटीबायोटिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी होती है जो कि सर्दी, खांसी, सीने की जकड़न और कफ से आपको तुरंत राहत दिलाती है। इससे गले में जमा कफ, खांसी, जुकाम बहुत ही जल्दी दूर हो जाते हैं। तो ये मैं इसमें डाल देती हूँ। तो अगली चीज़ मैं इसमें यूज़ करने वाली हूँ सौंठ। तो मैंने यहाँ पे साबुत सौंठ का यूज़ किया है। पाउडर के बजाय अगर आप इस तरीके की साबुत सौंठ लेते हैं तो इसका असर ज़्यादा होता है काढ़े में। आप इसको थोड़ा सा क्रश करके ले लें। जैसा कि आप जानते हैं सर्दी जुकाम के लिए सौंठ जो होती है बहुत ही बेस्ट रेमेडी होती है और ये हमारी किचन में हर टाइम मौजूद होती है। इसका मसालों में यूज़ किया जाता है। इसका मसालों में अगर हम यूज़ करते हैं तो हमारी जो सब्ज़ी वगैरह होती है बहुत ही टेस्टी बनती है। इसमें विटामिन, प्रोटीन होते हैं जो कफ वाली खांसी यानी बलगम वाली खांसी अगर आपको है तो उसमें आपको बहुत ही जल्दी फ़ायदा दिलाते हैं। तो ये मैं इसमें ऐड कर देती हूँ। तो अभी यहाँ पे मैं यूज़ करने वाली हूँ तुलसी का। इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया और फ्रेश पत्ते लिए हैं। ये एंटीबैक्टीरियल होती है। सर्दी, खांसी, जुकाम, कफ से आपको बहुत ही जल्दी आराम दिलाती है। तुलसी आपके इम्यून सिस्टम को मजबूत करती है। सर्दी खांसी में होने वाले बुखार में भी ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है। तो मैं इसको डाल देती हूँ काढ़े में। तो अब इस काढ़े में मैं अगली चीज़ यूज़ करने वाली हूँ हल्दी। तो मैंने यहाँ पे कच्ची हल्दी ली है। कच्ची हल्दी जो होती है ये सर्दी के मौसम में ही मिलती है। आपको किसी भी सब्जी वाले के यहाँ पे ये मिल जाएगी। तो मेरे घर पे थी तो मैंने इसको फ्रेश ले लिया है और इसको थोड़ा सा ग्रेट कर लिया है। कच्ची हल्दी जो होती है पाउडर वाली हल्दी के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होती है। ये एंटीबैक्टीरियल होती है जो कि रोगों से लड़ने में हेल्प करती है। साथ ही इसका इस्तेमाल करने से छोटे मोटे रोग जो होते हैं वो आसानी से बिल्कुल भी नहीं होते हैं। इसलिए जब भी आप काढ़ा बनाएं तो इस तरीके से कच्ची हल्दी का यूज़ करें। तो अब इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ गुड़। ये सर्दी खांसी से लड़ने में बहुत ही इफ़ेक्टिव होता है। इसकी तासीर गर्म होती है। ये गले में जमा कफ और खांसी को बहुत ही जल्दी दूर करता है। गले में होने वाली खराश में भी ये राहत दिलाता है और साथ ही ये डाइजेशन का काम भी करता है। इसकी तासीर गर्म होने से ये सर्दी में राहत तो दिलाता ही है। अगर आप सर्दी के मौसम में खाना खाने के बाद गुड़ का सेवन करते हैं तो ये खाना पचाने में भी मदद करता है और छोटी मोटी सर्दी खांसी में से भी बचाता है। गुड़ इसमें डालने से इसके कई सारे फ़ायदे मिलते हैं। साथ ही ये इसका स्वाद भी बढ़ जाता है जिसे इसे बच्चे भी आसानी से पी सकते हैं। तो मैं इसमें गुड़ डाल देती हूँ।
इसे हम थोड़ा सा मिक्स कर देंगे। इसे हमें बहुत ही सेम आंच पे इस तरीके से पकाना है ताकि इसमें जितनी भी चीज़ें हमने डाली हैं वो अच्छे तरीके से धीरे धीरे पक सके और इनका असर जो है वो सारा पानी में यानी काढ़े में आ सके। इसको आपको हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं पकाना है। और अब यहाँ पे हमें लेनी है सफ़ेद इलायची। सफ़ेद इलायची जो होती है बंद नाक, गले में खराश से तुरंत आराम दिलाती है और ये हर टाइम हमारे किचन में मौजूद होती है और आसानी से सभी के घरों में मिल जाती है। तो ये इसको डाल देंगे हम इसमें और इसे अच्छे से हम 6 से 7 मिनट तक इसी तरीके से पकने देंगे और थोड़ा सा हम इसको इस तरीके से मिक्स कर देंगे। बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव ये रेमेडी बनके तैयार होने वाली है। आपके घर में किसी भी बच्चे को, बड़ों को, बूढ़ों को कोई भी परेशानी है, सर्दी, खांसी, जुकाम है, तो ये उसको बहुत ही जल्दी ठीक करने में हेल्प करेगा। बहुत लोगों को सर्दी का मौसम शुरू होते ही बहुत सारी परेशानियां होने लगती हैं, तो उन सारी परेशानियों में भी आपको ये राहत दिलाए। कई बार सर्दी का मौसम शुरू होने पर या गर्मी का मौसम जब आने वाला होता है, सर्दी के लास्ट में और गर्मी के फर्स्ट वीक में, तो इस तरीके की लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होना शुरू हो जाती है। मौसम के चेंज होने पर भी सर्दी, खांसी, जुकाम, नज़ला, इन सारी परेशानियां का बहुत लोगों को सामना करना पड़ता है। तो उस हाल में भी आप इस तरीके का काढ़ा पी सकते हैं, तो आपका बंद नाक भी खोलने में हेल्प करेगा। साथ ही अगर आप कहीं बाहर से आ रहे हैं, आपको सर्दी अचानक से लग गई है, तो आप इस काढ़े को पीजिए और आपको बहुत अच्छी नींद आएगी। थोड़ा सा ठंडा हो जाएगा तो इसे हम छान लेते हैं। ये काढ़ा बन के हमारा तैयार है। तो देखिए हल्का थोड़ा गर्म है तो मैंने इसको छान लिया है। तो अब मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ कि आपको इसको यूज़ कैसे करना है। जब आप काढ़ा छान लेंगे तो इसको थोड़ा सा गुनगुना रहने दें, आपको ठंडा बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आपके घर में बड़े बूढ़े हैं जिनकी एज 40 से ऊपर है, 50-60 है, तो उसको आप दिन में 3 बार ये काढ़ा दे सकते हैं। दिन में 2-2 चम्मच दे सकते हैं। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, 8 साल या 10 साल या 15 साल के बच्चे हैं, तो उनको आप आधा-आधा चम्मच दिन में 3 बार दे सकते हैं। बहुत ही जल्दी आपको ये राहत दिलाएगा सर्दी, खांसी, जुकाम से, और आपके गले में जितना भी कफ जमा है या बलगम वाली खांसी है उस पर भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। और आपको इसमें खास बात एक याद रखनी है, काढ़ा पीने के तुरंत बाद आपको किसी भी तरह की कोई चीज़ नहीं लेनी है। अगर आप तुरंत पानी पी लेते हैं तो ये काढ़े का असर बिल्कुल भी नहीं होगा। तो आप इस काढ़े को स्टोर करके भी रख सकते हैं। जब आपको इसको लेना है तो थोड़ा सा इसको गुनगुना कर लीजिए और आप अपने घर में बच्चों को, बड़ों को दे सकते हैं। कभी भी छोटी मोटी सर्दी, खांसी, जुकाम हो या बलगम वाली खांसी हो, सर दर्द हो, बुखार हो, जाड़ा हो, कमर में दर्द हो, तो इस तरीके का अगर आप काढ़ा बना के तो आपको बहुत जल्दी आराम भी देगा। तो उम्मीद करती हूँ आपको आज की ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आपको ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल लगी तो आप अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर कर दीजिए।